हमारे पास कलेक्ट हुए थे 8 सांप, जिनमें से 4 इंडियन रेड स्नेक और 4 है हमारे पास इंडियन स्पेक्टिकल्ड कोबरा। तो चलिए इनको रिलीज़ करते हैं और आपको दिखाते हैं। यहाँ पर रिलीज करने के लिए आए थे, हालांकि उस टाइम जब हम निकले पानी नहीं गिर रहा था, और अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेज पानी गिर रहा है। हम ये चिकलोक के जंगल में, आप देख सकते हो बारिश। और ये चौथे वाले को तो पनवेल निकलना था।